आम्ही या जे मीटर लावलेले स्मार्ट मीटर यांच्या विरोधात जे आम्ही फॉर्म भरून राहिले, इम्रान भाऊ उर्फ गुड्डू भाऊ आमचे यांच्याकडे आले आम्ही सगळे मिळून. आम्हाला मीटर पाहिजे नाही, कारण की ते मोबाईलसारखं असेल, मोबाईलचा जसं रिचार्ज खतम होतो तसं ते बंद पडतो, असा हा मीटरचा रिचार्ज खतम होईल आणि आमची लाईट बंद होईल. मोहतरम नाज़रीन, स्वागत है आपका लोकशान न्यूज सिल्लोड में। बुलंद आवाज सच के साथ। महाराष्ट्र के औरंगाबाद जिले के सिल्लोड शहर से मैं हाफिज मोहम्मद अंसार। सिल्लोड स्मार्ट मीटर पर जनता की यलगार, इमरान उर्फ गुड्डू ने उठाई आवाज, आमदार अब्दुल सत्तार को दी रिपोर्ट। खबर तफसील से। सिल्लोड सोयगांव 19 जून 2025 स्मार्ट मीटर लगने से पहले ही विरोध की चिंगारी तेज होने लगी है। इसी कड़ी में एक अहम मोड़ तब आया जब सामाजिक कार्यकर्ता इमरान उर्फ गुड्डू ने आमदार अब्दुल सत्तार को उनके ऑफिस में बुलाकर स्मार्ट मीटरों को लेकर जनता की चिंता और आने वाली परेशानियों पर तफसील से बताया। इमरान उर्फ गुड्डू ने साफ तौर पर कहा कि MSEDCL द्वारा लगाए जा रहे स्मार्ट मीटर भविष्य में गरीब और मध्यम वर्गीय जनता के लिए सिरदर्द बन सकते हैं। उन्होंने चिंता जताई कि इन मीटरों से बिजली बिल में भारी इजाफा होगा, जिसे आम आदमी झेल नहीं पाएगा। इस पर आमदार अब्दुल सत्तार ने गंभीरता से मामले को सुना और तुरंत प्रतिक्रिया दी। अगर ये मीटर 2003 के पुराने कानून के हिसाब से लगाए जा रहे हैं तो मुझे उसे जांचना पड़ेगा। सरकार का नियम अगर कुछ और कहता है तो ये मीटर किस हिसाब से लगाए जा रहे हैं, आमदार अब्दुल सत्तार ने कहा। उन्होंने आगे कहा कि कोई भी पॉलिसी सिर्फ एक गांव या तालुके के लिए नहीं होती, पूरी जनता के लिए होती है। अगर किसी की आमदनी 3 से 5 हजार रुपए है और बिल लाख में आ रहा है तो वह व्यक्ति कैसे अपना घर चलाएगा। हमें देखना होगा कि यह नीति आम लोगों को राहत देती है या मुसीबत में डालती है। आमदार अब्दुल सत्तार ने यह भी आश्वासन दिया कि वो सरकार से इस मुद्दे पर स्पष्टता मांगेंगे और जरूरत पड़ी तो जिला स्तर पर इसकी समीक्षा कराएंगे। इमरान उर्फ गुड्डू की इस पहल से जनता में उम्मीद की एक किरण जगी है। क्या सरकार इस विरोध की आवाज सुनेगी या स्मार्ट मीटरों को लेकर आंदोलन और तेज करना होगा, ये आने वाले दिनों में साफ होगा। और जनता को इमरान उर्फ गुड्डू की तरफ से आह्वान भी किया जा रहा है कि तमाम ही अपने बिलों की जेरॉक्स और इसी तरह से जो बिल भरा हुआ जो स्लिप है वो स्लिप की जेरॉक्स उनके ऑफिस पर जमा करवा दे, ताकि स्मार्ट मीटर आपके घर पर न लगवाए जाए। अगर लगवाने के लिए कोई आता है तो इमरान उर्फ गुड्डू उन्हें एक लेटर देने वाले हैं जो वो MSEDCL के अधिकारी और कर्मचारियों को बता सकते हैं, और वो बताने के बाद में इमरान उर्फ गुड्डू का कहना है कि वो उनके घर पर स्मार्ट मीटर नहीं लगाएंगे। यह काम इमरान उर्फ गुड्डू के ऑफिस पर जारी है। आप जाकर उनसे मुलाकात कर सकते हैं और तफसीली बात कर सकते हैं। तुमचं नाव मामा? गंगाधर विकास डोके। अच्छा, तुम्ही कुठे आलेले आहात? हे स्मार्ट मीटरच्या विरोधामध्ये कुठे आले, कोणत्या ऑफिस मध्ये आलेले? हे आपले गुड्डू भाई इम्रान उर्फ गुड्डू यांच्या ऑफिस मध्ये आलेले आहे। कशासाठी आलेले आहे? स्मार्ट मीटर विरोधामध्ये। इकडे काय डॉक्युमेंट आणलेले तुम्ही? हे झेरॉक्स आणलेले आहे। कशाची? हे लाईट बिलाची। लाईट बिलाची झेरॉक्स आणलेली आहे। आणि कशाची? लाईट बिल आहे आणि काय आहे त्याची पावती आहे, लाईट बिल भरलेली पावती। स्मार्ट मीटरच्या विरोधात तुम्ही आहात, कशासाठी आहात? ते चांगलं नाही का? तर त्याच्यामध्ये युनिट जास्त येतात, काय प्रॉब्लेम आहे त्याच्यात? प्रॉब्लेम असा आहे की जे आम्हाला पहिले मीटर होते, महिना 2 महिने बिल नाही बी भरलं तरी आमचं अगर मीटर नवीन कधी दिलं समजा हो आणि रिचार्ज कधी संपला तर आम्ही काय करायचं? म्हणजे याच्यात काही ऑप्शन नाहीये, म्हणजे तुम्ही भरलं नाही तर ते लाईट तुमची बंद होऊन जाईल, बंद होणार आहे, काही ऑप्शनच नाहीये? नाही। हाँ, म्हणजे ही प्रॉब्लम येणार आहे। हो। आणखी काय प्रॉब्लम है? यूनिट की प्रॉब्लम है। चाचा, आपका नाम बताइए। मेरा नाम मोहम्मद अजहर है। अच्छा, कहाँ पर रहते हैं आप?
ये अब्दुल समद मस्जिद के बाजू में। अब्दुल समद मस्जिद के बाजू में। अच्छा, इमरान उर्फ गुड्डू के ऑफिस में आज आप आए। हाँ। आपके पास में डॉक्यूमेंट है, लाइट बिल की जेरोक्स है, लाइट बिल भरा हुआ उसकी भी जेरोक्स है, हाँ। पावती की। तो यहाँ पर ये डॉक्यूमेंट लेकर क्यों आए आप? ये स्मार्ट जो मीटर है तो ये नहीं बिठाना, इसलिए हम यहाँ पर ये विरोध इसके खिलाफ में यहाँ पर आए हुए हैं। अच्छा अच्छा, यहाँ पर मामा भी बैठे हुए, इन्होंने बताया कि ये जनता के लिए परेशानी वाली बात है। जैसे कि 2-3 महीने मीटर का भरा नहीं जाता था बिल, हाँ। तो जारी रहता था, हाँ, लाइट चालू रहती थी। लेकिन ये मीटर का ऐसा है कि तुम्हारा बिल चार्ज खत्म हो गया तो लाइट बंद हो जाएगी। बराबर। तो ये बड़ी मुसीबत है, मुसीबत इसी के के खिलाफ यहाँ पर आए हुए हैं। हाँ। ठीक है। मेरा नाम पठान अनीस खान है। कहाँ से? यहाँ अपना अब्दुल समद मस्जिद के बस बाजू में रहते हैं। अच्छा, आप यहाँ पर आए इमरान उर्फ गुड्डू ऑफिस में, वजह? ऑफिस पे आए, इमरान गुड्डू के ऑफिस पे आए हुए हैं। वजह? ये जो स्मार्ट मीटर है जो चालू बिठाना, हम इसके बहुत बड़े विरोध है हम। अच्छा अच्छा, हाँ, क्या नुकसान है उससे? इससे ये नुकसान है कि हमको ये इसका बिल ज्यादा कम आएगा है। अच्छा अच्छा। हाँ, और हमको ये इसका जैसी रिचार्ज मारने को बोलते हैं, हमको हमारे गरीब लोग हैं। अच्छा। हम कहाँ से भरेंगे इतने पैसे? कहाँ से भरेंगे? और फिर आपका लाइट बंद हो जाएगा? लाइट बंद हो जाएगा हमारा। अच्छा, और अभी जो मीटर चल रहा है इसमें 1 महीने का नहीं भी भर दिया तो कंटिन्यू रहता, चल जाएगा। 2 महीने नहीं भरे तो भी कंटिन्यू हाँ, रहता। continue चल लेकिन ये जाएगा। जिस महीने का नहीं भरे उस महीने में बंद हो बंद जाएगा। हो जाता है। ये बड़ी प्रॉब्लम वाली बड़ी बात है। प्रॉब्लम है। अच्छा, अभी फिलहाल ये भी बात सामने आ रही है कि अभी मीटर लगवा देंगे, लेकिन कुछ महीने के बाद में उस मीटर का चार्जेस भी लिया जाएगा आप लोगों से। हाँ, वो चार्जर लगेंगे और हमको उसका वो भी अलग चार्जर लगेंगे। अच्छा, आम्ही या जे मीटर लावलेले स्मार्ट मीटर यांच्या विरोधात जे आम्ही फॉर्म भरून राहिले, इम्रान भाऊ उर्फ गुड्डू भाऊ आमचे यांच्याकडे आले आम्ही सगळे मिळून. आम्हाला मीटर पाहिजे नाही, कारण की ते मोबाईलसारखं असं, मोबाईलचा जसं रिचार्ज खतम होतो तसं ते बंद पडतो, असा हा मीटरचा रिचार्ज खतम होईल आणि आमची लाईट बंद होईल. रात्री बेरात्री लहान मुले मच्छर चावतील, बिमाऱ्या वाढतील, है ना, त्या लोकांवर त्याचा परिणाम होईल. म्हणून आम्ही याचा विरोधात हे फॉर्म देऊन आले, कारण की आम्ही महिनाभर बी अगर बिल नाही भरला तर ते लाईन चालती, गोरगरिबाच्या घरात उजाळा राहतो आणि त्यांचा परिणाम म्हणजे कोणावर होत नाही. म्हणून यांच्या विरोधात सगळे मिळून, म्हणजे गरीबाच्या घरात बी एक, कोणाच्या घरात एक लाईट नसतो, पंखा नसत, तरी बी ती म्हणजे लाईटमुळे मच्छर त्याला चावत नाही. याच्यामुळे आम्ही या मीटरच्या विरोधात हे फॉर्म भरून राहिले. आमच्या साहेबाकडे आले, आम्ही यांच्या विरोधात फॉर्म देऊ राहिले. मेरा नाम शेख नाजिम शेख पशु, मैं रहने वाला सिल्लोड भारत नगर से आया हूँ। ये स्मार्ट मीटर कोई फायदे का नहीं है लोगों के लिए। इसका बिल अभी तो अपने सिल्लोड में बिठाया नहीं, लेकिन बाहर जो बिठाया है लोगों ने, उनको इतनी दिक्कत आ रही है, उनके खर्चे से ज्यादा वो मीटर का बिल हो जा रहा है और लोगों को बहुत प्रॉब्लम है। इसलिए ये मीटर के विरोध में मैं यहाँ इमरान भाई उर्फ गुड्डू या इनके ऑफिस पे आया हूँ कंप्लेन देने के लिए। और ये मीटर हमको नहीं चाहिए सिल्लोड शहर के अंदर। जो भी सरकार का नियम है वो अभी कौन से हिसाब से बता रहे हैं उसको मैं एक बार चेक कर देता हूँ। जो जुना नियम है 2003 का, उसमें ये बैठते होंगे उसको नहीं किया जाएगा, और किसी को इतनी निकाला है तो फिर उसका कोई चर्चा सरकार से करना पड़ेगा। जो अमेंडमेंट आया मैं उसको चेक कर लेता और उसको नियम में बिठा के हर आदमी को मीटर की रमत देना, तो जब तक चर्चा नहीं करूँगा तो कैसा ये करने के लिए पॉलिसी की ना, पॉलिसी पूरे स्टेट के लिए, जिले के लिए, वही अपने तालुके में और अपने तालुके के अंदर उसको कानून में बिठा के तो सामान्य आदमी को मदद कैसे करते हैं ये लोग कर रहे हैं। जो एक लाख लाख रुपए पिलाया, उनकी कमाई 2000, 3000, 4000 रुपए है महीने को, या 5000 है, तो 5000 वाला पूरा बिल में भर देगा तो फिर कैसा होगा। और नाज़रीन, जिन साथियों ने लोकशान न्यूज सिल्लोड को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लें ताकि रोज की इस तरह की खबरें, न्यूज, मालूमात, जानकारी आप तक फौरन पहुंचती रहे। इसी के साथ मैं हाफिज अंसार रुखसती चाहूंगा, फिर मिलेंगे अगली नई खबर, नई वीडियो के साथ। खुदा हाफिज।